अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अभी कल मैं एक लाइव वेबिनार अटेंड कर रहा था अमेरिकन डेंटल एसोसिएशन का, जिसका टॉपिक ऑफ डिस्कशन ये था कि अमेरिका में, आपको पता है वेस्ट में, स्पेशली अमेरिका में जो यंग जनरेशन है, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं, स्कूल के स्टूडेंट्स, हाई स्कूल के, तो उनमें नारकोटिक्स यूज़ करने की जो है शरह वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। नारकोटिक्स की जो नशावर अद्वियात हैं, बेसिकली वहाँ की रीज़न तो ये है कि क्योंकि सॉलिट्यूड है, एक तन्हाई का शिकार है वहाँ पे जनरेशन, तो वो इस तरफ जाती हैं बहुत ज़्यादा। उसके अलावा फ़ैशन में भी यूज़ करते हैं। तो वहाँ वो डिस्कस कर रहे थे कि जो नारकोटिक्स का यूज़ है ये क्यों इतना बढ़ रहा है और इसके दांतों और मसूड़ों पर क्या असरात हैं। तो स्पेशली वहाँ पे जो सबसे ज़्यादा नारकोटिक्स बढ़ रही है वो है मेथाम्फेटामिन है, और भी मैरिजुआना है। तो मेथाम्फेटामिन वहाँ पे आपने कुछ ड्रामास भी देखे होंगे, कुछ सीरीज़ उस पर ड्रामास की बनी है, ब्लू मैथ के नाम से, ब्लू क्रिस्टल के नाम से वहाँ पर फेमस है। तो ये जो यूजेस थे इसकी वजह से उन्होंने देखा कि मसूड़ों पर, दांतों पर और जबड़े पर, और जो जोड़ हैं हमारे जो हड्डियों को मिलाते हैं मुंह की और ऊपर स्कल की, तो उन पर बड़े बुरे असरात हैं इनके। स्पेशली डेंटल केरीज बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, और जो जिंजिवाइटिस है, पेरिडोंटाइटिस है, जो मसूड़ों के अमराज हैं, उनमें बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है। तो फिर उन्होंने रीज़न, जो डिस्कशन हो रही थी वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रोफेसर्स भी थे उनके और काफ़ी स्कॉलर्स थे जो रिसर्च कर रहे थे। तो जो रीज़न वहाँ पर थी वो ये थी कि ये सब क्यों बढ़ रहा है। इसकी मेजर रीज़न ये है कि असाबी दबाव का शिकार, डिप्रेशन, टेंशन, स्ट्रेस में जनरेशन आ रही है, तो वो इसका यूज़ ज़्यादा करें। वो अपने जो भी उन्हें प्रॉब्लम्स हैं उनको वो भुलाने के लिए और अपना ध्यान बटाने के लिए, तो इसलिए ये यूज़ बढ़ रहा है। तो इससे मेरे ज़हन में यह है कि ज़ाहिर है कि असाबी दबाव का शिकार तो इस वक्त तकरीबन 99%, बल्कि आप 100% भी कह सकते हैं, दुनिया में हैं, हमारे मुल्क में भी हैं, हमारे शहरों में, हमारी यूनिवर्सिटीज़ में स्टूडेंट्स, हमारे कॉलेजेस में, इवन के जो वर्क फील्ड में हैं, जो ऑक्यूपेशनल प्रॉब्लम्स हैं लोगों को, उसकी वजह से भी। तो ये मैंने सोचा कि इसके ऊपर वीडियो बनानी चाहिए। तो जो एक्सटेंसिव उसमें डिस्कशन थी, उसमें इसके जो इफ़ेक्ट्स थे असाबी दबाव के, डिप्रेशन के, स्ट्रेस के, वो तो काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट्स थे। 12, 13, 14 उन्होंने इफ़ेक्ट्स डिस्कस किए जो बुरे असरात थे मुंह की सेहत के बारे में, दांतों पे, मसूड़ों पे, जॉइंट्स पे, इन सब पे। तो अब हम इनको वन बाय वन, मैंने सोचा है कि एक सीरीज़ ऑफ वीडियोस हम बनाएंगे। तो इस तरह किसी में दो जो इफ़ेक्ट्स हैं वो, किसी में तीन हम डिस्कस करेंगे जितने हमारे पास टाइम हो। तो आज जो हमने चूज़ किया है, तो मोस्ट कॉमन इफ़ेक्ट क्या है? मोस्ट कॉमन इफ़ेक्ट ये है कि दांतों में नाइट टाइम ग्राइंडिंग या क्लेंचिंग ऑफ टीथ उसे कहेंगे, नींद की हालत में स्ट्रेस की वजह से दांतों को आपस में रगड़ने की जो शरह वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। इसे हमारी ज़ुबान में ब्रुक्सिज्म कहते हैं। क्लेंचिंग और ग्राइंडिंग ऑफ टीथ नोन एज ब्रुक्सिज्म। तो ये जो जिस शख्स को ये हो रहा होता है, जो इस मर्ज़ में लाहक, जो इसको लाहक हो रहा है, वो इसको नहीं, मतलब उसे नहीं पता चलता कि वो रात को सोते हुए दांतों को ग्राइंड करता है या क्लेंच करता है या आपस में रगड़ता है। दांत पीसना भी जिसे कहते हैं। ये उसके स्पाउस को, या जिस तरह फैमिली में आपके साथ कोई उसी रूम में सो रहा है तो वो आपको बता सकते हैं कि आप नींद में ऐसे करते हैं। अच्छी खासी इससे आवाज़ भी आती है। तो इसके इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं कि जब दांत आप आपस में रगड़ते हैं, दांत पीसते हैं, तो दांतों की जो ऊपर की सतह होती है जिससे हम चबाते हैं, खाना खाते हैं, ख़ासतौर पर वो इफेक्ट होती है। उस पर इनेमल की जो सरफेस है, आपको पता है, जो आउटर मोस्ट सबसे हार्ड टिश्यू है टूथ का, वो इनेमल उसे कहते हैं। एक दफ़ा अगर वेयर ऑफ हो जाए दोबारा से नहीं वो बनता। उसके नीचे जो पोर्शन होता है येलोइश कलर का, वो डेंटिन होता है, जिसकी वजह से ठंडा गर्म लगता है अगर वो एक्सपोज हो जाए, इनेमल ऊपर से अगर ख़त्म हो जाए। तो इससे ये पहला इफेक्ट होता है कि जब वो आपस में दांतों पर रगड़ते हैं तो वो इनेमल जो लेयर है वो डैमेज होती है, वेयर ऑफ हो जाती है, वो ख़त्म हो जाती है, और नीचे से डेंटिन एक्सपोज हो जाती है। उसकी वजह से दांतों की एक तो जो लेंथ है वो हाइट कम हो जाती है। उसके अलावा ठंडा गर्म लगने लग जाता है, उसमें दांतों का कलर ख़राब हो जाता है, और उसके साथ साथ इस सारे अमल से जबड़े पर बुरे असरात पड़ते हैं, और वहाँ पर दर्द शुरू हो सकता है, वहाँ पे क्लिकिंग साउंड्स हो सकती हैं, मुंह खोलने पे आवाज़ आ सकती है, और आहिस्ता आहिस्ता जो मुंह की सेहत है वो ख़राब हो जाती है। तो पहला इफेक्ट तो ये कि इसे ब्रुक्सिज्म कहते हैं। तो अगर असाबी दबाव का आप शिकार हैं, जैसे स्टूडेंट्स में या वैसे भी हैं वक्त के साथ साथ, अगर आपको फील होता है कि आपकी फैमिली में किसी के साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है कि वो नींद में सोते हुए दांत ग्राइंड कर रहा है या कुछ है, तो वो उसको आप डॉक्टर के पास लेकर आएँ, उसका प्रॉपरली वो चेकअप होगा। उसमें फिर हम कुछ अप्लाइंसेस होती है, जैसे नाइट गार्ड अप्लाइंस होती है, वो बना के देंगे। उससे फ़ायदा ये होगा कि वो अप्लाइंस जब दांतों पे लगाएंगे आप,
नींद की हालत में, तो दांत ख़राब नहीं होंगे। वो अप्लायंस बेशक कुछ अर्से बाद वेयर ऑफ हो जाए, लेकिन दांतों की जो आपस में रगड़ है उसकी वजह से दांत ख़राब नहीं होंगे। इसमें डिटेक्ट करने का एक और मेथड भी ये है कि इसके साथ साथ नींद में खराटे लेना, जो स्नोरिंग हैबिट है वो भी देखी गई है। अगर किसी को स्नोरिंग हैबिट है तब भी आप किसी डेंटिस्ट से प्रॉपरली उसका चेकअप करवा लीजिए। वो देख लेंगे कि इसके साथ साथ ब्रुक्सिज्म या ग्राइंडिंग हो रही है या नहीं हो रही। एक तो ये इफेक्ट हो गया जो ब्रुक्सिज्म का है, जबड़े पर, जॉइंट पर उसका असर हो सकता है और दांतों के ऊपर हो सकता है, दांतों में रगड़ की वजह से। दूसरा जो इफेक्ट है वो है पुअर ओरल हाइजीन। अब जो शख्स असाबी दबाव का शिकार है और वो अगर फ़र्ज़ करें कि नारकोटिक्स यूज़ भी कर रहा है या नहीं भी कर रहा, सिर्फ असाबी दबाव का शिकार भी है, तो वो अपने प्रॉब्लम्स में इतना घिर जाता है कि उसको सुबह उठ के दांतों को सफाई की उसको आदत नहीं रहती, उसकी प्रायोरिटी नहीं बनती कि वो सुबह उठ के ब्रश करे, माउथ वॉश यूज़ करे, और अगर दांतों में खाना फंसता है तो फ्लॉसिंग कर ले, ठीक है। तो ये उसकी प्रायोरिटी नहीं रहती। वो इतना ज़्यादा शिकार है अपने उस प्रॉब्लम की वजह से, असाबी दबाव की वजह से, जो भी उसको परसीव्ड थ्रेट्स हैं उसकी वजह से, जो उसमें टेंशन है, स्ट्रेस की कंडीशन है, तो वो सही तरह दांत साफ़ नहीं कर पाता। और आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है कि जब दांत साफ़ नहीं कर पाता, दांतों में, मसूड़ों में पथरी बनना शुरू हो जाती है, उनके दरमियान में मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है, दांतों में कीड़ा लग जाता है, प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो ये दूसरा इफेक्ट हो जाता है पुअर ओरल हाइजीन का इफेक्ट। ऐसे पेशेंट्स में या ऐसे लोगों में जो असाबी दबाव का बहुत ज़्यादा शिकार है, उनमें ये प्रॉब्लम देखा गया है कि वो सही तरह से ब्रश नहीं कर पाते, या उनमें एक प्रायोरिटी नहीं रहती। वो कहते हैं कि क्या ज़रूरत है ब्रशिंग की, ज़िंदगी में और इतने मसाइल हैं तो हम क्यों इस तरफ जाएं। तो उनकी काउंसलिंग की भी ज़रूरत है। अपने घर में आप देखिए, अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है या किसी के साथ हो रहा है तो फिर आप डेंटिस्ट को दिखाइए। वो अगर ज़रूरत महसूस करेंगे तो आपको साइकेट्रिस्ट के पास भी रेफ़र करेंगे, ताकि ये प्रॉब्लम, उनके जो स्ट्रेस है, जो डिप्रेशन है, उसको वो कम करें, और साथ साथ अपने मुंह की, जबड़े की, दांतों की, सूढ़ों की सेहत का भी ख्याल रखें। तो ये हमने कुछ आज प्रॉब्लम्स डिस्कस किए हैं जो कि असाबी दबाव या स्ट्रेस की वजह से हो सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम 2-3 और देखेंगे प्रॉब्लम्स इस तरह के। 4-5 वीडियोज़ इस पे बनेंगे इंशाल्लाह, जिसमें ये सारा प्रॉब्लम हम डिस्कस भी करेंगे, एंड पे उसका प्रॉब्लम भी हम करेंगे। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने इसको पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, कोई उस कंसर्न, कोई प्रॉब्लम आप हमसे डिस्कस करना चाहते हैं। थैंक यू वेरी मच।